जय हिंद दोस्तों। और VW की पोलो है, पेट्रोल 2011 का मॉडल है गाड़ी। और ये गाड़ी में दोस्तों EPC और चेक इंजन का दो लाइट आ रहा था। कस्टमर का कंप्लेंट था कि ये दो लाइट आता है और गाड़ी जो है और पिकअप बिल्कुल छोड़ देती है कभी कभी, और अचानक से ये दोनों लाइट चले जाता है और पिकअप प्रॉपर सही तरीके से हो जाता है दोस्तों। EPC और चेक इंजन का लाइट। तो हमारे पास जब ये गाड़ी आई तो मैंने गाड़ी को स्कैन किया तो 2 नंबर का सिलेंडर है ना, मिस फायर डिटेक्टिव दिखा रहा था। 2 नंबर का सिलेंडर और 2 नंबर के सिलेंडर से रिगार्डिंग और 2-3 फॉल कोड थे। तो मैं आपको बता दूं कि इस गाड़ी में क्या प्रॉब्लम था। एक छोटा सा दोस्तों प्रॉब्लम था, एकदम छोटा सा नॉर्मल सा प्रॉब्लम था। तो मैं आपको प्रॉब्लम दिखा दूं तो देखिए, ये वो गाड़ी का इंजन है। तो दोस्तों जब मैं गाड़ी मेरे पास आई थी तो आपको दिखा दूं कि ये 2 नंबर का जो सिलेंडर है, किसी ने इसकी वायरिंग रिपेयर की थी। ये इसका सॉकेट है। तो सॉकेट को उन्होंने, ये जो पिन है ना, पिन ये ऐसे उसके अंदर सॉकेट तो पूरा ख़राब हो चुका था। और इस तरीके से 2 पिन थे, ये दोनों पिन जो है ना, और फ्यूल इंजेक्टर है ये 2 नंबर का। इस फ्यूल इंजेक्टर में ये वाला पिन ऐसे लगे हुए थे। तो क्या होता था, रनिंग में जो है ये पिन जो है वाइब्रेशन की वजह से निकल जाते थे। ये वाला पिन जो है वाइब्रेशन से निकल जाता था, और कभी कभी वाइब्रेशन, कभी कभी वो टच हो जाता था तो पिकअप पकड़ लेता था, और कभी कभी वो निकल जाता था और पिकअप छोड़ देता था। ये दोस्तों छोटा सा ये गाड़ी में सिर्फ प्रॉब्लम था। तो मैंने जो है, सबसे पहले तो मेरे पास एक सॉकेट पड़ा हुआ था, वो सॉकेट मैंने इसमें लगाया, फ्यूल इंजेक्टर का सॉकेट लगाया। लगाने के बाद दोस्तों मैंने फॉल कोड को स्कैन किया, सारी लाइटें चली गई और फॉल कोड भी क्लियर हो गया। उसके बाद जो मैंने 10 किलोमीटर का इसको ट्रायल लिया, 10 किलोमीटर ट्रायल लेने के बाद फिर वापस से मैंने फॉल कोड चेक किया, कोई फॉल कोड नहीं आ रहा है। और अभी मैं गाड़ी आपको एक बार स्टार्ट करके भी दिखाता हूँ। एक बार मैं गाड़ी को चालू कर लेता हूँ, चालू करके आपको दिखाता हूँ। पर गाड़ी चालू कर लूँ, चालू करके मैं आपको दिखा देता हूँ। कोई मिसिंग नहीं है ना, कोई लाइट आ रहा है दोस्तों। अभी ये गाड़ी दोस्तों स्टार्ट है, गाड़ी स्टार्ट है, आप देख सकते हैं लाइट नहीं है। और अभी मैं आपको इंजन की तरफ ले चलूँ तो कोई आपको मिसिंग वगैरह कुछ नहीं दिखेगा। छोटा सा दोस्तों सिर्फ प्रॉब्लम था। अभी देखिए गाड़ी चालू है, गाड़ी के अंदर कोई मिसिंग नहीं है दोस्तों। एक इतना बस, एक ये 2 नंबर का सिलेंडर का सॉकेट जो है ख़राब था। और ये सॉकेट पहले भी ख़राब था, लेकिन किसी मैकेनिक से देख सकते हो आप लोग कि इस सॉकेट को या तो रिप्लेस कर देना चाहिए। पिन डालने से क्या होता है, ये पिन डायरेक्ट अगर लगा दोगे तो जो है लूज कनेक्शन वगैरह वाइब्रेशन से वो निकल जाता है, फिर कभी टच होता है। तो दोस्तों ये छोटा सा इसमें सिर्फ प्रॉब्लम था, और अभी वो प्रॉब्लम फर्स्ट क्लास सॉल्व है दोस्तों। आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय महाराष्ट्र।